बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। क्या हाल आप सब लोगों का? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू मटर। तो इसके लिए मटर मैंने आधा किलो लिए हैं। 3 मैंने आलू इस्तेमाल करें, उसमें 2 प्याज, 2 अदरक लहसुन 1-1 चम्मच, टमाटर मैंने 2 बड़े साइज़ के लिए हैं, हांडी वाले 2 चम्मच तेल के मैंने इस्तेमाल किए हैं, नमक, लाल मिर्च और हल्दी आधा चम्मच, नमक, लाल मिर्च और धनिया पाउडर 1-1 चम्मच मैंने लिया है, सब्ज़ मिर्चें मैंने 3 ली हैं, कसूरी मेथी 1 चम्मच, गरम मसाला आधा चम्मच। चलिए बनाना शुरू करते हैं। तेल डालूंगी इसमें, प्याज, प्याज़ों को लाइट ब्राउन होने तक मैं पकाऊंगी। प्याज ब्राउन हो चुके हैं, अदरक लहसुन डालूंगी। अब इसमें मैं टमाटर डाल दूंगी। ढक देती हूँ ताकि टमाटर थोड़े से नरम हो जाए। टमाटर नरम हो गए, मैं इसमें तमाम मसाले डाल दूंगी। मिक्स करती हूँ। सब्ज़ मिर्चें भी मैं डाल दूंगी। मसाले को मैं अच्छे से भून लूँगी। थोड़ा सा पानी डाल दूँ। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के मैंने मसाले को अच्छे से भून लिया। मसाला हमारा भून चुका है। अब मैं इसके अंदर आलू डाल दूँगी और इसको 5 मिनट के लिए भूनूंगी। आलू मेरे अच्छे से भून चुके हैं। अब मैं मटर डाल दूंगी। यहाँ पे इस स्टेज पे मटर डालेंगे हम। मटर मैंने डाल दिए इसमें। अब मैं इसको थोड़ा सा भून लूँगी और उसके बाद पानी लगा देंगे। इतना पानी मैं डालूँगी तो आलू और मटर गल जाएं। मैंने इसके अंदर 1 गिलास पानी का शामिल कर दिया है ताकि मटर भी गल जाएं और आलू भी गल जाएं हमारे। आलू हमारे गल चुके हैं, मटर भी गल चुके हैं। अब हंडी हमारी तैयार है। अब मैं इसके ऊपर गरम मसाला डालूँगी, सब्ज़ मिर्चें डालूँगी, कसूरी मेथी आखिर में डालेंगे। अब हम इसे चूल्हे से उतार लेंगे। आलू मटर हमारे तैयार हो चुके हैं। इन्हें बनाइएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।